हेलो गाइस, क्या हाल चाल। जो आप अपने सामने देख रहे हैं, ये एक नक्शा है जो कि रसोई का है। और उधर सामने सिंक लगने वाला है, आप देख सकते हैं इधर। और आपको मैं अभी दिखाता हूँ। इधर हमने एक खड्डा इधर और एक ऊपर। इससे हम पाइप को नीचे धकेलेंगे और जो भी पानी की सप्लाई है वो चल पड़ेगी। और उस सप्लाई से हम सभी, जो भी ये घर बन रहा है, इस घर के सभी पासे में हम ये सप्लाई दे देंगे। और जो भी पाइपें वगैरह हम डालेंगे उसमें बढ़िया तरह से पानी आ जाएगा।